हेलो दोस्तों, नमस्कार। देखिए, यह वीडियो उन लोगों के लिए है जो जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि जो 23 जून से स्टार्ट हुआ है और 28 जुलाई तक होनी है। लगभग आधे बच्चों की टाइपिंग टेस्ट तो हो चुकी है दोस्तों, लेकिन जो लोग टेस्ट देकर आ चुके हैं वे लोग मेरिट को लेके परेशान हैं। और ये परेशान करने वाले हैं कौन दोस्तों? तो हम लोग के जैसे लोग हैं, मतलब हमारे जैसे आप कह सकते हैं कि जो लोग वीडियो अपलोड कर रहे हैं कि इस बार की कट ऑफ इतनी रहेगी। ठीक, जैसे मैंने एक लोग के पास कल कमेंट करके पूछा, ये बताइए सर, जो प्री एग्ज़ाम हुए थे, मतलब जो लिखित एग्ज़ाम हुआ था, उसमें हम कैसे डिसाइड करें कि हम इतना मार्क पाए थे? तो बोले कि आप जब आंसर की जारी हुआ था तो आंसर क्या मिलाए थे, आंसर की मिलाए थे? तो मैंने बोला मिलाया था, कमेंट में लिखा। तो फिर से वो बोले कि उसी से अनुमान लगा लीजिए कि आपके कितने नंबर जा रहे हैं। तो लेकिन मैं उनके पास तुरंत जब कमेंट किया कि जो ये कट ऑफ बने हैं ये तो नॉर्मलाइजेशन पे बना है, तो आप कैसे कह सकते हैं कि आंसर की जिनका सही है उतना क्वेश्चन पा रहे हैं? तो उन्होंने तुरंत कमेंट किया कि देखिए, इससे नॉर्मलाइजेशन से बहुत अंतर नहीं पड़ेगा। ठीक, तो मैंने फिर से कमेंट किया कि अंतर तो बहुत ज़्यादा नहीं पड़ेगा, लेकिन 2 नंबर का भी अंतर पड़ जाए तो जो आप बता रहे हैं कि मेरिट इतनी जाने वाली है तो वो तो उलट के रख देगा। अब बताइए दोस्तों, जैसे आपने आंसर की मिलाया तो आपके 45 नंबर आ रहे थे। ठीक, लेकिन नॉर्मलाइजेशन पे मेरिट बनी है दोस्तों, नोट कीजिएगा। अब मान लीजिए 45 से जो 43 पे बंदा आ जाएगा और एकेडमिक में मान लीजिए वह 70 मतलब 30 नंबर पाए, तो कितना हो जाएगा? 73 नंबर। कोई 28 पाए 71 नंबर, लेकिन वो तो 45 नंबर पे जोड़ रहा होगा ना कि मैं 75 पाऊँगा, जो 28 वाला वो कहेगा कि मैं 73 पा रहा हूँ। लेकिन 2 नंबर का अगर डिफरेंस होता है, ठीक, कम होता है तो उसके लिए तो दुविधा हो जाएगी दोस्तों, अगर ज़्यादा होता है तो उसके लिए फ़ायदा है। तो क्या कोई जानता है कि नॉर्मलाइजेशन के बाद मुझे कितना नंबर मिला? लेकिन ये यूट्यूब वाले ऐसे हैं जो मेरिट पे मेरिट बना रहे हैं। वो अच्छे यूट्यूबर हैं, उनकी डेली 2 वीडियो आते हैं, ठीक, आप लोग देखते भी होंगे। और उनकी मत पूछिए उनका मेरिट का अंदाज़ा कैसे लगाना है। वो दिए थे कि आपकी मेरिट कितनी जा रही है, 75 प्लस, 76 प्लस, 77 प्लस, 78 प्लस, 79 प्लस, 80 प्लस। वाह क्या बात है दोस्तों, मेरिट उनकी मतलब 76 से कम नहीं रहने वाली है। और इधर बच्चे परेशान हैं इसी को लेके कि क्या होगा इस बार, मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। वो लोग टाइपिंग शुरू किए, अच्छी स्पीड भी हो गई, फिर भी वो लोग परेशान हो गए मेरिट को लेके। अरे यार, टाइपिंग सीख लूँ, जाऊँ देने, और न हो तो बेइज्जती होगी। ठीक, तो बहुत लोग ऐसे हैं जो टाइपिंग टेस्ट अपना छोड़ दे रहे हैं। ठीक, और अभी भी आज देखिए दोस्तों 10 तारीख है और 28 जुलाई तक टाइपिंग टेस्ट होनी है, मतलब कुल अभी 18 दिन बचे हैं। तो 18 दिन जब बचे हैं दोस्तों तो बहुत मतलब अभी तक हमको लग रहा है कि 60,000 के आसपास बच्चों की टाइपिंग टेस्ट बची होगी, क्योंकि एक दिन में लगभग 400 के आसपास बच्चों को बुलाया जा रहा है, मतलब 480, तो मतलब वही 8,000 9,000, मतलब अगर कैलकुलेशन आप करेंगे तो कहेंगे 8500, मतलब 480 के आसपास बुलाया जा रहा है। इतने बच्चे अभी बचे हुए हैं। ठीक, ये लोग अब परेशान हो गए होंगे कि अरे यार मेरिट इतने जाने वाली है। तो मेरिट पे आप ध्यान ना दें, क्योंकि जो मेरिट तैयार की गई है वो नॉर्मलाइजेशन पर आधारित हैं। और प्रैक्टिस आप कीजिए टाइपिंग का, जैसे एक दोहा है, करत करत अभ्यास का जड़मत होत सुजान, रसरी आवत जात पर सील पर पड़त निशान। मतलब इसमें कहने का मतलब यही है कि जैसे जैसे हम अभ्यास करेंगे, ठीक, वैसे वैसे हमारी ज्ञान बढ़ती जाएगी। तो आप केवल टाइपिंग कीजिए दोस्तों, अपनी स्पीड बढ़ाइए, एक्यूरेसी बढ़ाइए। मेरिट क्या जाएगी क्या नहीं जाएगी, हम अपना कर्म करेंगे, फल के पीछे नहीं भागेंगे। जो लोग मेरिट बना रहे हैं उन लोगों को सीधे आप कमेंट करके उनका व्हाट्सएप नंबर लेके उनसे अच्छी तरह से बात कीजिए। मेरिट एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताना छोड़ ही देंगे दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को इतना शेयर कीजिए कि जो लोग मेरिट से अपना टाइपिंग टेस्ट किए डिमेरिट में ला दे रहे हैं उनको ये वीडियो ज़रूर पहुंचाइएगा। धन्यवाद दोस्तों।